भाई में लड़ाई हो गया है, उसको मार रहा था अभी दोनों। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे आप लोग? आशा करता हूँ अच्छे होंगे और मैं भी स्वस्थ और मस्त हूँ। और आज तो सूरज निकल गया बहुत तागड़ा वाला। और एक चीज़, मैं सो के उठा ना, मेरा टोल में कोई है ही नहीं। न इधर कोई है न इधर कोई है। हाँ, एक बंदा वो आ रहा है, वो दूसरे टोल का। और मेरे को इतना टोल में बच्चा लोग था, कोई है ही नहीं। और देखो सिर्फ गाय माल बकरी सब है और कोई टोला में नज़र ही नहीं आ रहा है। और मैंने उसको कॉल किया कि किधर है, तो बोला पोखर पे आ जाओ, सब लोग उधर ही है। तो मेरे को भी लगा कि किधर चला गया सब। अभी पता चला कि सब पोखर पे गया है मछली उखाड़ने के लिए, इसीलिए टोला खाली था। अभी मैं जा रहा हूँ, मैं भी जा रहा हूँ पोखर पे, आपको दिखलाते जाता हूँ। सब लोग उधर गया है, मैं भी अब चल के जा रहा हूँ। और देख लो सुबह सुबह का नज़ारा खेतों का कितना मस्त। तो ये हो गया भोलेनाथ का मंदिर और आप लोग देख सकते हैं। और सुबह सुबह का नज़ारा ही कुछ अलग है। धूप भी खिला खिला निकला हुआ है, कितना कड़क धूप है ना। आज निकल गया है बहुत कड़क। अभी ढूंढ रहा हूँ वो लोग है किधर। पहला मैं सबको ढूंढ रहा था अपने घर पे, और सब मेरा टोला का सभी लोग इधर मछली उखाड़ने आ गया। और साथ में देखो कौन उखाड़ रहा है। और देखो ये नन्ना मुन्ना ये भी कर रहा है, ये अपने पापा का हेल्प कर रहा है। पकड़ बेटा, पकड़। देखो क्या कर रहा है। हाँ, और साथ में ललित भी अभी काम पे जाने से पहले मछली उखाड़ने आ गया। और इसमें बहुत अच्छा मछली उखड़ा हुआ था, उपजा था, इसीलिए सभी लोग आ गए उखाड़ने। पूरा गांव का आदमी 32 आदमी है। 32 आदमी। और मेरा टोला तो पूरा खाली हो गया था, मैं बताया ना। हाँ। सुबह सुबह उठा, टोला में कोई है ही नहीं। और मैंने इसको देखा तो ये इधर बोझ बांध रहा है। बरमान के उठा। और मैं ललित भैया का बोझ उठा रहा हूँ क्योंकि बहुत बड़ा है, किसी से उठेगा नहीं। चलो, और ललित भैया का बोझ उठा दिया, अब जाएगा लेके घर पे। और ये खुश हो जाता है क्योंकि मैं इसको बाजा देता हूँ तो ये बहुत खुश हो जाता है। क्या हाल चाल की करी छिए का नज़ारा देख लो आप लोग। और देखो ये लोग क्या कर रहा है, उसको बैठाता नहीं है, उसको पीछे से बोलता धक्का मार। खुद चला सकता है फिर भी। और जब ये गेहूं पक जाएगा ना तो इसमें भी सब लोग आएगा काटने के लिए। और देखो कितना अच्छा गेहूं है, उतना सारा उधर से लेके ऐसे करके इतना बड़ा खेत है, इसमें भी अच्छा गेहूं है, सभी आएगा। और मैं तो आता नहीं, मेरे को काटना ही नहीं आता है गेहूं, मैं क्या करूं, इसीलिए मैं नहीं आता। मछली उखाड़ने भी नहीं आया, मैं सो के उठा तो देखा सभी गायब। ये देखो मांस लाया के आ गया मछली उखाड़ने, इसको मैं उधर ढूंढ रहा था और ये इधर है। जो बाजा बंद कर दिया तो इसका शक्ल कैसा हो गया। इसको बाजा चालू चाहिए, चलिए तो चालू करते हैं। इसको मैं घर पे ढूंढ रहा था, ये बोझ उग रहा है, अपना घर लेके जा रहा है। कितना बड़ा बोझ है जो कि इसको संभाल नहीं रहा है। एक हाथ में ले लेगा। और एक इसको देखो, ये भी आया था मछली उखाड़ने, बस मैं ही नहीं आया था और मेरे को भी उखाड़ना था, लेकिन ये तो बोझ उग रहा है। बहुत भारी लग रहा है, मैं जा रहा हूँ, रख के आ रहा हूँ फिर दोबारा। हाँ ठीक है। आज पूरा खेत हो गया खाली, सब लोग चले गया अपना अपना घर, बस मैं रह गया रिकॉर्डिंग करने के लिए, क्योंकि खाली होगा तो दिखलाऊंगा ना। अभी मैं भी जा रहा हूँ अपना घर, तो चल रहे हैं। आज जो मछली उखाड़ के आया ना, उस हिसाब से इसको आज दिन का बोन मिला है, मतलब जो कमाता है ना वो मिला है, कमाई इनका। तो ये श्यामा भैया है, अभी जा रहे हैं, जा बाय। घरे जा रहे हैं। आज मछली उखाड़ के सब लोग आ गए। अभी देखो मेरा टोल में सब है, ये भी आया है और सब बच्चे लोग हैं। अभी सब भाई में लड़ाई हो गया है, उसको मार रहा था अभी दोनों पापा के, देखो कैसे मार रहा है। ये इसका पापा है और वो बोल रहे मेरे को नहीं। छीनी तोड़ तोड़ के खा रहा है इसमें से।
देखो कैसे छोड़ कथी खाई छिए कथी छेमी आज इसको डॉक्टर के पास लेके जाना है जाएगा ना डॉक्टर के पास देख क्या मोबाइल चाहिए इसको अभी बाजा नहीं मोबाइल चाहिए डॉक्टर के पास जाएगा तो इसको आज डॉक्टर के पास लेके जा रहे हैं अभी इसको लेके जा रहा हूँ डॉक्टर के पास मधुबनी और ये क्या बोल रहे सुनता और साथ में ये भी जा रहा है चलो चलते हैं हम भी चले चला दे हाँ कौन हाथ दिमाग चले मैं बोल कर दो पर्ची बन गया है नाम वाम लिखा गया है भाई नहीं ले भैया तो इसको इंजेक्शन से डर लग रहा है अभी डॉक्टर के पास आए हैं ये रहा डॉक्टर का इधर नाम लिखा है उधर डॉक्टर है अभी इसका दवाई हो गया डॉक्टर के पास किया था इसका दवाई ले लिया और ये इतना दवाई सारा दिया अभी पैक करेंगे उसके बाद जाएंगे घर पे कथी आके हम लोग पैदल जा रहे हैं वो गाड़ी लेके उधर है और साथ में इसको भी लेके जा रहे हैं तो हम सब जा रहे हैं इसको पीछे बैठाया है तो अभी हम लोग जा रहे हैं राजू गाड़ी चला रहा है और ये देखो इधर बैठा है तो चलो चलते हैं फाइनली आ गया और गाड़ी इधर लगा दिया है लेकिन धूप बहुत ज़्यादा है आज मौसरी भी सूख जाएगा शायद और नीचे भी मौसरी रख दिया हुआ है सूखने के लिए चलिए तो वीडियो को लास्ट करते हैं बाय।